मुझे लग रहा है इसको शायद चींटी ने खाया है, क्योंकि इस वाले प्लांट में बहुत सारे चींटी हो रहे हैं और पता नहीं उड़ पा रहा है नहीं उड़ पा रहा है। मुझे तो कुछ नहीं पता चल रहा है। मैं सोच रही हूँ कि इसको निकाल दूँ, पर कि उड़ गया।